हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं रिपेयर रोस्ट। आज हमारे पास आया एक रेडमी 4A का मोबाइल है, जिसका कस्टमर का कहना यह है कि ये बहुत ही कम साउंड, मतलब रिंगर पे बहुत ही कम साउंड दे रहा है। तो ये किसी शॉप में गया था, उस पे उन लोगों ने इस पे रिंगर चेंज कर दिया, लेकिन इसका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। इसका असल में रिंगर का प्रॉब्लम नहीं है और उसका कोई आउटपुट लाइन में कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये जो ऑडियो एम्पलीफायर आईसी है उसका ही कोई बाइसिंग का कमी होने के कारण या फिर खुद आईसी फॉल्ट होने के कारण ये फॉल्ट आता है। तो हम इसका एक बार साउंड चला कर देख लेते हैं कितना, मतलब कैसा साउंड आ रहा है इसका। हम इसका सेटिंग में जाके साउंड एंड वाइब्रेशन को में देख लेते हैं इसका फुल वॉल्यूम में कितना कम आवाज़ दे रहा है, देख लो ऊपर। तो हम इसका पहले ऑडियो एम्पलीफायर जो आईसी है उसका बाइसिंग को समझ लेते हैं, फिर इसके बाद इसको रिपेयर करते हैं। 4A में एक बीजे टाइप का आईसी रहता है जिसका 16 पिनों को ही काम में लिया जाता है। तो हम देखते हैं कि इसका पूरा बाइसिंग कैसे होता है। पहले मैं पूरा सर्किट को ड्राइंग कर लेता हूँ, फिर आपको बताता हूँ कि कैसे कहाँ से क्या फॉल्ट आता है। ठीक है। तो मैंने सब कुछ ड्राइंग कर लिया और इसका बाइसिंग पूरा ड्रॉ कर लिया है, और बीच में मेरा पेन का इंक ख़त्म हो गया था। तो हम समझ लेते हैं कि ये ऐसे काम कैसे करता है। इसका जो A3 और B3 का जो ये दो पिन है, ये सीधा आपका VPH पर पावर क्या बैटरी का जो वोल्टेज होता है VVAT का, VPH पावर उसका पूरा सप्लाई रहता है 3.7 टू 4.2। और ये होता है आपका सिग्नल जो ऑडियो कोडेक आईसी से आता है, और इसके बीच में एक कैपेसिटर रहता है दोनों लाइन के बीच में, और इस लाइन के सीरीज में, दोनों लाइन के सीरीज में एक एक करके कैपेसिटर रहता है जो हमारा ऑडियो कोडेक आईसी से आता है, सीधा ऑडियो कोडेक आईसी का आता है। और इसमें दो कैपेसिटर लगा हुआ है, जो कैपेसिटर इस आईसी को फिल्टर के रूप से ज़रूरत पड़ता है, और इसको एक कैपेसिटर को ग्राउंड किया हुआ है। और ये हमारा B4 और D4 नंबर का जो पिन है, ये आउटपुट, मतलब ये हमारा स्पीकर का दोनों पिन है। ये एक पिन, ये दोनों पिन के बाद एक कॉइल रहता है, कैपेसिटर रहता है, डार्ट रहता है फिल्ट्रेशन के लिए। तो हमारा जो प्रॉब्लम है, जो साउंड में कमी आना, तो इसके लिए हमारा ज़्यादातर तो देखा गया है कि आईसी ज़्यादातर ख़राब होता है। आईसी ठीक से पीए पावर एम्पलीफायर नहीं कर पाता, इसलिए ऐसा प्रॉब्लम आता है। तो हम एक बार इसका VPH पावर लाइन ठीक से चेक करेंगे, ये यहाँ पे सही वोल्टेज आ रहा है कि नहीं। और इस सिग्नल लाइन के दोनों के बीच एक कैपेसिटर रहता है, एक कैपेसिटर को हम चेक करेंगे, कैपेसिटर कोई लीकेज विकेज तो नहीं है, इस कारण से भी ये आता है। और ये हम सब कुछ एक बार चेक कर लेते हैं, फिर देखते हैं कि अगला स्टेप क्या होगा। तो 4A जो मोबाइल है उसका हम डिसेंबल कर चुके हैं, एंड उसका जो ऑडियो जो PAIC है वो ये रहा, ये इसका ऑडियो PAIC है। और इसको हम चेक करके देखेंगे इसका इनपुट और आउटपुट क्या क्या वोल्टेज मिल रहा है। तो पहले आपको एक गाना इसमें चलाना पड़ेगा, तभी आपको इस पर वोल्टेज आएगा। तो हम एक गाना चला लेते हैं यहाँ से, और इसका वॉल्यूम भी देखिए फुल है, और हम इसका वोल्टेज चेक करेंगे। तो पहले हम मल्टीमीटर को
वोल्टेज रेंज में, डीसी वोल्टेज रेंज में सेट कर लेंगे। उसके बाद हम इनपुट और आउटपुट वोल्टेज को चेक करेंगे। तो इसका हॉट टेस्टिंग करने के लिए आपको ग्राउंड करना है, ब्लैक प्रोब को रेड से चेक करना है। तो हम लोग यहाँ पे ग्राउंड करते हैं और ब्लैक प्रोब से चेक करते हैं। यहाँ पे हमारा है VPH4 का लाइन, जो VVAT का लाइन 7 वोल्टेज आएगा। यहाँ पे वोल्टेज ठीक आ रहा है। और ये रहा हमारा कैपेसिटर, जो लाइन होता है सिग्नल लाइन और सिग्नल लाइन के बीच में लगा हुआ रहता है, यहाँ पर भी सही है। और रजिस्टर जो सिग्नल लाइन में लगा हुआ रहता है, 2 रजिस्टर, यहाँ पे एक, यहाँ पे एक। यहाँ पे आउटपुट वोल्टेज को हमको चेक करने के लिए 2 कॉइल है, बड़ा बड़ा 2 कॉइल दिखाई दे रहा है। 2 हमारा एक आउटपुट लाइन का कॉइल है। यहाँ पे एक 1.7 वोल्टेज आ रहा है, एक वहाँ पे 3.4 वोल्टेज आ रहा है। कहने कि ये वोल्टेज में वेरिएशन भी आ रहा है एक बार करके। तो हम इसका इनपुट तो सही है, लेकिन इसका आउटपुट सही नहीं मिल रहा है। तो हम एक बार इसका ऑडियो POIC चेंज करके देखते हैं। ऑडियो ज़्यादातर तो ये इसका ऑडियो POIC का ही मतलब प्रॉब्लम होता है। तो हम एक बार इसका ऑडियो POIC चेंज करके देखते हैं, फिर देखते हैं कि मोबाइल में क्या हो रहा है क्या नहीं। IC को उठा के उस जगह पे क्लीन भी कर दिया है। और हमारे पास एक नया IC है, उस IC को हम बिठाने वाले हैं।
और एक आईसी हमने PA ऑडियो PA को चेंज कर दिया। अब देखते हैं कि इसका ऑडियो ठीक हुआ का नहीं। पहले तो काफ़ी ज़्यादा काम आ रहा था, अभी कैसा है देखते हैं। फिर हम सेटिंग में जाते हैं, फिर साउंड एंड वाइब्रेशन में जाते हैं, फिर रिंग वॉल्यूम को चेक करके देखते हैं। ये देखिए इसका साउंड बिल्कुल सही आ रहा है, मतलब बहुत ही बढ़िया आ रहा है, इसका पहले जैसा ही आ रहा है। हम एक बार इसका जो वोल्टेज वेरिएशन आ रहा था आउटपुट वोल्टेज में, एक पे 2.5 और एक पे 3.7, 3.4, 3.5 के वेरिएशन हो रहा था वोल्टेज। वो सही हो कि नहीं एक बार देख लेते हैं। इसके लिए हमको एक गाना चलाना पड़ेगा जिससे कंटिन्यू PFIC ऑन रहेगा। तो हम एक बार एक गाना चला लेते हैं। एक बार एक गाना चला के हम लोग देख लेते हैं। जब हम रेड ब्लैक को ग्राउंड करते हैं और रेड से चेक करते हैं, फिर हम आउटपुट 2 कॉइल है और 2 कॉइल पे चेक करते हैं कि कितना वोल्टेज आ रहा है। ये देखिए एक पे आ रहा है 2.8 वोल्टेज, एक और एक पे, ये देखिए और एक पे भी 2.8 वोल्टेज है। जो इससे पहले हमारा जो वोल्टेज जो वेरिएशन हो रहा था 3.5, 3.7 से जा रहा था, कभी कभी 2 वोल्टेज पे भी आ रहा था। इस देखिए वोल्टेज हमारा स्टेबल हो गया। तो ये इस पर भी 2.8 आ रहा है और इस पर भी 2.8 आ रहा है। तो हमारा प्रॉब्लम जो था वो आउटपुट से, मतलब आउटपुट का ठीक से बना नहीं रहा था, आउटपुट में ऐसी काम नहीं कर रहा था, इसलिए ऐसा प्रॉब्लम आ रहा था। तो थैंक यू वीडियो देखने के, पूरा देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।